अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद जुबैद, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल एम टेक। क्या हाल चल है और तबीयत से ठीक। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जो लोग हमारे चैनल पर नए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। जिस मोबाइल की अनबॉक्सिंग करने लगे वीगो टेल S9 है। 1 साल गारंटी के साथ 3000 mAh में बैटरी है। इसकी पीठ की से अप्रूव शुदा है और ऊपर 2 ड्यूल लाइट्स हैं और बड़ी स्क्रीन है। जैसा कि आपको पता है वीगो टेल के मोबाइल पाकिस्तान में बहुत ही ज़बरदस्त चल रहे हैं, तो हैं और इसकी अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाते हैं। 3000 mAh की बैटरी है इसकी और 2 बड़ी टॉर्च लाइट्स हैं और ये इसका वारंटी कार्ड है। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त मोबाइल है वीगो टेल S9। ये देखें ऊपर 2 टॉर्च लाइट्स हैं बड़ी और एक कैमरे के साथ आपको यहाँ पे मिल जाती है। बड़ी LCD है इसकी। यहाँ पे आपको चार्जिंग जैक मिल जाता है, साथ हैंड फ्री। और यहाँ पे आपको मिल जाता है माइक। और देखते हैं इसके साथ क्या चीज़ है। ये चार्जर है, हैंड फ्री है और ये चार्जर का अडाप्टर है और ये बैटरी है इसकी। बैटरी भी इसकी काफ़ी अच्छी बैटरी है। एक बार चार्जिंग करने से काफ़ी दिन की कैपेसिटी रखती है ये। तो आज ही ख़रीदें और इस्तेमाल करें। जो भी जी ये मोबाइल की देख रहे हैं बड़ी LCD है, स्पीकर भी बड़ा है इसका। ठीक है व्यूअर, आज तक के लिए इतना। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह, हाफ़िज़, जज़ाकल्लाह खैर।